कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज मुझे एक प्यारी सी बिल्ली मिली जो कि मुझे बाहर मिली। मैं अंदर थी तो इसकी आवाज़ मैं सुनी और जब बाहर गई तो मुझे आवाज़ तो सुनाई दे रहा था, लेकिन मुझे दिखाई नहीं दे रहा था क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा छोटी थी। तब फिर मैं जब ध्यान से देखी तो ये मुझे एक पाइप जहाँ से पानी गिरा था उसके नीचे मिली। इधर उधर टहल रही थी और बाहर बारिश भी हो रही थी तो इसीलिए वो उधर ही खड़ी थी और पानी से भीग भी रही थी, पाइप के पानी से। तो मैं इसे उठाकर लेकर आई और फ्रेंड से बहुत ज़्यादा चिल्ला रही थी। अभी भी वीडियो में देखेंगे, बहुत ज़्यादा चिल्ला रही है। उस समय ठंड से काँप रही थी। फ़िलहाल अभी तो ठीक है, अभी तो बस चिल्ला रही है और बहुत ही ज़्यादा प्यारी है। तो फ्रेंड्स, लास्ट तक मेरे साथ बने रहिएगा और चलिए मैं आप लोगों को इसकी प्यारी प्यारी आवाज़ और इसकी प्यारी प्यारी जो है हरकतें दिखाती हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी के वीडियो करते हैं स्टार्ट। आजा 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 आजा। आले आले। ये इतनी छोटी है कि इसे ढूंढना बड़ा मुश्किल हो रहा है। इतनी सी तो है, ये छुप जा रही है, पता ही नहीं चल रहा है। बस इसकी आवाज़ से पता चल रहा है। क्योंकि बिल्ली से तोहरे आप डर लगे, एक भी बिल्ली है उनके डर लग रहा है।
एकदम मस्त बना। यही रहो, गिर जाओगी तो नीचे। दाद कोरा तो कार न लेवे दीदी, मार मत करा। हल्का पीला लगा तुमने दीदी ना। खुद ही हिम्मत नहीं बा।
तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आप लोगों को ये बिल्ली और इसकी आवाज़, मुझे ज़रूर बताइएगा। तो मैं आप लोगों से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।